ये एक ऐसी फ़ैन है, इसको मैंने कन्वर्ट किया है डीसी में। मैं भी आपको चला के दिखाऊंगा इसको। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं, बस एक रेजिस्टेंस, एक टोन, एक ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, एक 12 वोल्ट की बैटरी, एसी सीलिंग फैन। ये 12 वोल्ट बैटरी से ऑपरेट हो रहा है। ये 12 वोल्ट से चार्जिंग, 12 वोल्ट चार्जिंग भी करता है। एक कंडेंसर 400 वोल्ट का है, चार्ज करके दिखाते हैं। चार्जिंग इज फुल।